ज्यादा शैतानी करने लग गए हो। बाद मार के तो मजा है। डग्गो डग्गो मान जा। चुपचाप से चुप रहो, ठीक है? ज्यादा ओवर स्मार्ट बनने की जरूरत नहीं है मेरे आगे। अब यहाँ पे भी पाद रहा, हर जगह कितना पादेगा। जा चलो जा, उठो उठो यार, जल्दी जल्दी उठ, जल्दी उठ, जल्दी उठ। हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं पापा पे प्रैंक करने जा रहा हूँ, इरिटेटिंग प्रैंक करने जा रहा हूँ पापा पे। पापा हर मॉर्निंग यहाँ पर योगा करने आते हैं, तो इसी बात का मैंने आज फायदा उठाया कि जब पापा यहाँ पर योगा करने आएंगे मैं उनको परेशान करूँगा। तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, और जो वीडियो पे नए आए हो सब्सक्राइब और लाइक भी कर देना और शेयर भी कर देना, है ना? मिलते वीडियो के एंड में। A few moments later. और पापा क्या कर रहे हो? पापा फोन ले लूं? पापा फोन ले लूं? सो परेशान करने आ गए। आज तुमने छुट्टी की है तो तुम पढ़ नहीं सकते हो, और चप्पल मैंने वहां पे उतारी, चप्पल उतार के आओ। चलो ला दो, चलो बैठ गए यहाँ पे आके। पापा फोन ले लूं? क्यों फोन को लेना है? टीवी नहीं देख सकते हो? नहीं मम्मी, मेरे को नहीं देखनी टीवी। जी की बात बता, मुझे 1 मिनट नहीं हुआ है आए हुए यहाँ पे योगा करने, तू आ गया मेरा दिमाग खाने। क्यों दिमाग खा रहा है? पहले मुझे ये बता, मैं फोन ले लूं? ले पर चुपचाप बैठे, मुझे योगा करना है। वैसे पापा, मुर्गी पहले पैदा हुई थी या फिर अंडा? अब फोन दे दिया तो फिर भी क्यों दिमाग खा रहा है? पापा पहले डायनासोर पैदा हुए थे या फिर मुर्गी? चुपचाप बैठ के फोन चला लो, ठीक है? पापा डायनासोर पैदा हुए थे या फिर मुर्गी? मुर्गी। मुर्गी। अंडा पैदा? नहीं, पहले डायनासोर। और फिर पहले अंडा पैदा हुआ था या फिर मुर्गी? और वैसे पापा, अगर सेब को एक बॉक्स में डालेंगे तो उसके अंदर का जो भी होता है केमिकल वगैरह वो उस बॉक्स में चले जाएगा। वैसे दिखता तो नहीं है। डुग्गू मैं यार कुछ एक्सरसाइज करने आया हूँ, योगा करने आया हूँ यार। वैसे मेरे को जुकाम हो रहा है, डॉक्टर ने बोला योगा किया करो तो तुम्हारी नाक सही हो जाएगी। नाक तो आपकी एकदम सही है। अरे ये वैसे सही है, मेरे को बाहर जाते ही छींकें आने लग जाती हैं पॉल्यूशन की वजह से, इसलिए डॉक्टर ने कहा थोड़ा बहुत सुबह अनुलोम विलोम कर लिया करो। छींक तो आपको आई नहीं रही। चुपचाप बेटा, फोन दे दी ना तो फोन चला लो, ठीक है? पापा ये सौरभ जोशी कब से जिम करने लग गया? तू देखता है ना सौरभ जोशी का ब्लॉग, तो तुझे पता होगा। अच्छा आप भी तो देखते हो? मैं तेरे साथ एक आध बार देखता हूँ सौरभ जोशी का ब्लॉग, ठीक है? तुम देखते आए हो बचपन से तो तुम्हें पता होगा। पापा यार पाद आ रहा है। यहाँ पे बिल्कुल पादने की जरूरत नहीं है। अंदर जाओ, और फिर पाद क्यों आ रहा है? सुबह फ्रेश नहीं होने गए? जाओ फ्रेश हो गया, जाओ चलो चलो। यार अभी मूड नहीं है फ्रेश होने का कोई मूड होता है? हैं? तो प्रेशर आता है तो जाना चाहिए ना। चुपचाप बैठ जाओ डुग्गू, चुपचाप, सही बता रहा हूँ मैं। अभी ले आके ना आप कमरे में दूसरे रूम में बंद कर दूंगा मैं तुम्हें। डग्गो Once more! डग्गो मान जा। अब मजा आ गया। जाओ यहाँ से, चलो जाओ। सही बता रहा हूँ, 5 मिनट भी योगा नहीं कर पाया। 5 मिनट ही करना होता है बस, और मुझे कुछ नहीं करना होता। जाओ चुपचाप से, चलो जाओ। जाओ कैसे? दूसरे रूम में जाओ। कैसे? टीवी देखो। जाओ यहाँ से घूम के, ऐसे घूम के?
ऐसे के 10 चक्कर लगा के फिर जाना। मतलब सीधे साफ मना ही कर देना कि जाना ही नहीं है ना? आपकी बातें नहीं समझ में आ रही मेरे को। ठीक है बैठ, आ रहे पर मुंह पे उंगली रख के बैठ, मुंह पे उंगली रख के। जो तुमने आज की छुट्टी करी है ना, मैडम को फोन करके बता दूंगा, इसको कोई फीवर वगैरह नहीं है, कुछ नहीं है, इसने ऐसी छुट्टी की है, बता दूंगा क्लास टीचर को फोन करके। बता दो। वीडियो बना के अभी भेज दूंगा तेरी क्लास टीचर को व्हाट्सएप पे। भेजूं? बता दो, भेज दो। मुंह पे उंगली रखने का मतलब होता है साइलेंट होना, चुप होना। तुम मुंह पे उंगली रख के भी बात कर रहे हो, बोल रहे हो। तो आपने तो बस मुंह पे उंगली रखने को कही है, बात करने की तो मनाही नहीं की आपने। अच्छा, स्कूल में मुंह पे उंगली रखने का क्या मतलब होता है? बस मुंह पे उंगली रखना, बल्कि बोलना है तो बोलो। ऐसा नहीं होता है, चुपचाप बैठना सीखो। हाँ, और एक्स्ट्रा ऑक्सीजन लो, और एक्स्ट्रा ऑक्सीजन। अब तो मांग रहे हो पिटाई, सही बता रहे हो। पिटाई? आप पिटाई किससे करोगे? हाथ से। हाथ से? मैं तो इतना दूर हूं। मेरे पे पास में नहीं आया जाएगा। पता नहीं आप पास आ पाओगे नहीं पाओगे, पर अभी तो मैं दूर हूँ। उसको सांस तो लेने देवे। चुपचाप से बैठो, ठीक है? मुझे योगा करने दो। तू सांस वाला तो करने देगा नहीं मुझे। चलो पापा चिड़िया ततड़ खेलते हैं। चलो चिड़िया ततड़ खेलते। उठो उठो यहाँ से। आप प्लीज खेलो ना, प्लीज खेलो, प्लीज प्लीज। मैं नहीं खेल रहा यार डुग्गू, मुझे नहाना है थोड़ी देर में। चलो उठो यहाँ से, प्लीज खेलो ना, उठो बैठो यहाँ पे। प्लीज मैं कह रहा हूँ उठो। प्लीज खेलो ना ले प्लीज। चल चल खेल। अब खेलने का मूड नहीं है। अब खेलने का मूड नहीं है। दुआ से पावर है। भाई सब सही बता रहा हूँ, बहुत बेकार लड़के हो, बहुत ज्यादा शैतानी करने लग गए हो। माँ बाप की तो बिल्कुल बात नहीं मानते हो। बात मार के तो मजा ही। अब पाद लिया ना भगवान मेरे। अब बात के मजा आ गया। पूरे पूरे पिटने के काम कर रहा है तू, सही बता रहा हूँ, पूरे पिटने के काम कर रहा है। हर कोई इंसान पाता है पापा। तो मेरे मुंह पे पा देगा है? मुंह पे का पा दे? क्या बात कर रहे हो पापा? मुंह पे पा दे मैंने। पापा की गर्दन बहुत काली हो रही है। हम काले हैं तो गर्दन काली होगी। गर्दन काली है, मेरा एकदम ब्लैक कलर जैसी काली हो रही है। हाँ ठीक है, हम नहाते हैं, नहा लेंगे, नहाते साफ कर लेंगे। पापा के कानों में तो, आपके कानों में तो महल बना हुआ है, आप कान नहीं साफ करते क्या? अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। झूठ मत बोले, ठीक है? कल ही साफ की है। मैं से झूठ नहीं करने का पापा। ये वाला कान तो सबसे ज्यादा गंदा हो रहा है। उठ जा यहाँ से। अच्छी, अब नहाए नहीं हो, छी, अब नहाए नहीं। अब नहाऊंगा ना जाके, तू अब एक्सरसाइज करने दे, मेरे को योगा करने दे, तभी तो जल्दी नहाऊंगा। रामदेव बाबा ने सिखाया नहीं है क्या? नहाने के बाद वो योगा करते हैं। अच्छा, रामदेव मैं बाबा तो सुना नहीं है कि ऐसा रामदेव बाबा ने बोला है। हाँ, रामदेव बाबा ने बोला है। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। जग्गू चुपचाप से चुप रहो, ठीक है? ज्यादा ओवर स्मार्ट बनने की जरूरत नहीं है मेरे आगे। अब यहाँ पे भी पाद रहा है, हर जगह कितना पादेगा? जा, चलो जा, उठो उठो यहाँ, जल्दी जल्दी उठ, जल्दी उठ, जल्दी उठ, जल्दी उठ, उठ यहाँ से। एक और बात बात दूंगा। वैसे पाद देगा? हाँ। उठो यहाँ से, उठो उठो। अरे जाओ जाओ यहाँ से, चलो चल जा, चल।
चप्पल गए वे इसमें चप्पल ये ले एक और बार जाओ। आज मतलब कसम खा लिया है, जानबूझ के पसंद कर रहा है बहुत ज्यादा। ये प्यार का नाजायज फायदा उठाने की जरूरत नहीं है। ये पिटाई नहीं होती तो उसका मतलब कुछ भी कर लो, ठीक है। बदतमीजी ज्यादा दिखाने की जरूरत नहीं है। अब क्या बैठो यहाँ पे, मतलब नहीं नहीं बैठो नहीं, जाओ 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 बैठो। मैं भी आपके साथ योगा कर लूं। पहले चप्पल तो उतार दो, अरे आई योगा करने साथ में। ये योगा है, ओम भट्ट स्वाहा है, ये ऐसे योगा करते हैं। ओम भक्त स्वाहा ओम भक्त स्वाहा। सही कर रहे हो ना? मैं योगा टंडे सही कर रहे हो, ये योगा नहीं होता है। टंडे टंडे की तो सब्जी भी होती है। मैं टंडे से सकता ओवर एक्टिंग। पापा आप कितनी ओवर एक्टिंग करते हो ना। और 50 रुपया कट ओवर एक्टिंग के वजह। मम्मी के ऊपर प्रैंक कर करके आता हो, एक्टर बन गए हो। मम्मी के ऊपर प्रैंक कर करके मैं एक्टर बन गया हूँ। ओ मम्मी के ऊपर प्रैंक करके तू कोई प्रैंक तो नहीं कर रहा है? प्रैंक कर रहा है ना, है ना, है ना? क्योंकि इतना तू परेशान कहीं करता ही नहीं है। मैं वही तो कह रहा है, तू तो डिसेंट बच्चा प्रैंक कर रहा है ना। हाँ कैमरा है टेबल के नीचे छुपा दिया है, टेबल के नीचे। खत्म करो प्रैंक जल्दी, मेरे को योगा करना है। जाए यहाँ से रूम से जल्दी, बाय शाय करो। बाय शाय बाय माय। तो फ्रेंड्स आपको ये प्रैंक अच्छा लगा, लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और फेसबुक, और अगर फेसबुक पे नहीं हो तो फॉलो कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट प्रैंक में, बाय बाय।